लिख रहा हूँ मैं अंजाम जिसका कल आगाज आएगा। लिख रहा हूँ मैं अंजाम जिसका कल आगाज आएगा। मेरी लहू के हर एक कतरे से इंकलाब आएगा, इंकलाब आएगा। जा ससुरा, हम हैं अतुल बाबू, ऑपरेटर किंग के नाम से जानते हैं। मैं अपने देश के गद्दारों के लिए कहना चाहूंगा जो खाते यहाँ का हैं लेकिन गुणगान करते हैं पाकिस्तान का। सुनो, दुश्मन का गुणगान गद्दार करते हैं, शहीदों का अपमान हर बार करते हैं। इज्जत से पाकिस्तान चले जाएं जो कुत्ते पाकिस्तान से प्यार करते हैं, प्यार करते हैं। लोग हमको प्यार से अतुल बाबू ऑपरेटर किंग के नाम से जानते हैं। मस्तक है हिंदुस्तान का, कश्मीर को जमीन का टुकड़ा मत समझना। अब होगी जंग तो तू मिट जाएगा पाकिस्तान, इस बार सिर्फ जमीन का झगड़ा मत समझना। हम हैं अतुल बाबू ऑपरेटर किंग। जो इस देश का करना नमन छोड़ दे उसे कह दो कि मेरा वतन छोड़ दे। जिसे उसका मजहब प्यारा है देश नहीं, इस देश की मिट्टी में होना दफन छोड़ दें, दफन छोड़ दें। हम हैं अतुल बाबू ऑपरेटर किंग।